स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से एसआरएम लेक्चर्स के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। बच्चे, आज हम जो इस टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं वो हमारा होने वाला है टेक्निक्स, बेसिक टेक्निक ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन। मतलब क्या क्या वो टेक्निक्स के का यूज करके हम फिजिकल एग्जामिनेशन को कर सकते हैं, है ना। ये बच्चे कहीं ना कहीं पार्ट होने वाला है आपका असेसमेंट का। किसका? असेसमेंट का। और असेसमेंट को हमने प्रीवियस वीडियोस में, आज जो भी लोग हमें अभी ज्वाइन किए हैं वो थोड़ा प्रीवियस जाएं और जाकर के नर्सिंग प्रोसेस का वीडियो आप देखिए, जिसमें हमने नर्सिंग असेसमेंट की बात की है, काफी डिटेल में बात की है हमने। उसमें स्टेप्स की बात की है, कैसे आप नर्सिंग असेसमेंट कर सकते हो, क्या रोल होता है नर्स का, क्या किन बातों का ध्यान रखना है, क्या टाइप्स हो सकते हैं, इन सब चीजों को हमने डिस्कस किया है। बट आज हम बात करने वाले हैं फिजिकल असेसमेंट के दौरान क्या टेक्निक्स का यूज कर सकती है एक नर्स किसी भी पेशेंट को असेस करने के लिए, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं इन सब चीजों को। तो जो सबसे पहला जो स्टेप्स होने वाला है वो होता है बच्चे इंस्पेक्शन। क्या होता है इंस्पेक्शन? व्हाट इज इंस्पेक्शन? इंस्पेक्शन क्या होता है? इंस्पेक्शन एक विजुअल एग्जामिनेशन है, सिस्टमिक विजुअल एग्जामिनेशन है, जिसमें एक नर्स पेशेंट को विजुअलाइज कर, विजुअल विजन से देख के, विजुअलाइज करके कहीं ना कहीं चीजों को ऑब्जर्व करने की कोशिश करती है। मतलब अब पेशेंट को आप टच नहीं करोगे, पेशेंट को आपको टच नहीं करना है। आप एक पेशेंट को एक अच्छे लाइट वाला एरिया में लेकर जाओ, पेशेंट को कंफर्टेबल पोजीशन दीजिए और आप उसके हेड टू टो एग्जामिनेशन कीजिए, जिसमें आप उसकी बॉडी की कलर, उसकी बॉडी की मूवमेंट, उसकी बॉडी के पार्ट्स, उसकी बिहेवियर, इन सब चीजों को आप देखोगे बस। तो सिर्फ आप देख रहे हो, सिर्फ विजुअल एग्जामिनेशन कर रहे हो, सिर्फ विजुअल डाटा ले रहे हो, जो आपको देख रहे हो, और देखने के बाद आपको जो भी डाटा आपको मिल रहा है उस डाटा को बस आप ले रहे हो, तो ये बच्चे इंस्पेक्शन कहलाता है। क्लियर है? तो व्हाट इज इंस्पेक्शन? इंस्पेक्शन क्या है? तो इंस्पेक्शन एक सिस्टमिक वे है, एक सिस्टमिक एग्जामिनेशन है, एक सिस्टमिक विजुअल एग्जामिनेशन है, जिसमें हम पेशेंट के बॉडी के पार्ट्स और पेशेंट का बिहेवियर को ऑब्जर्व करते हैं। क्लियर है? तो फिर से समझना मैंने क्या बताया। मैंने ये बताया कि इंस्पेक्शन क्या है। इंस्पेक्शन एक सिस्टमिक विजुअल एग्जामिनेशन है, एक सिस्टमिक तरीका है ऑफ विजुअल एग्जामिनेशन का, जिसमें हम पेशेंट की बॉडीज को, पेशेंट के बॉडी के पार्ट्स को और पेशेंट के बिहेवियर को हम कहीं ना कहीं देखकर ऑब्जर्व करते हैं। तो देखकर अगर हम ऑब्जर्व करने जा रहे हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? उसको हम इंस्पेक्शन बोलते हैं। क्या पर्पस हो सकता है? तो सर सबसे पहला तो ये होगा कि हम ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं नॉर्मल और अबनॉर्मल फाइंडिंग को। मतलब ये कि आपको विजुअल करके देख के ये समझने की कोशिश करना है कि क्या नॉर्मल चीज होती है और क्या अबनॉर्मल होती है। फॉर एग्जाम्पल, जब आप देख रहे थे, देखने के टाइम पे आपने बॉडी की कलर देखी, पैलर, तो आपके माइंड में ये आना चाहिए कि हो सकता है सर ये पेशेंट एनीमिया का हो सकता है कि एनेमिक हो। आपको कलर नजर आ रहा है ब्लूइश, मतलब ब्लू कलर नजर आ रही है स्किन की, तो आप क्या बोल सकते हो? सर साइनोसिस हो सकता है, मतलब कहीं ना कहीं ऑक्सीजन की डिफिशियंसी है इसके अंदर। तो ये सब बातों को आप क्या कर सकते हो? देख सकते हो, देख करके आप बता सकते हो, और आप इसको नॉर्मल और अबनॉर्मल को आप कहीं ना कहीं ऑब्जर्व कर सकते हो। क्या नॉर्मल फाइंडिंग है, क्या अबनॉर्मल फाइंडिंग है, इसको आप ऑब्जर्व कर सकते हो। ठीक है। दूसरा जो हो सकता है पर्पस इंस्पेक्शन का, बच्चा जो पर्पस होता है वो होता है कि विजुअल साइन ऑफ डिजीज को हमें कहीं ना कहीं आइडेंटिफाई करना होता है। मतलब जो विजुअल साइन होते हैं डिजीज के, फॉर एग्जांपल स्किन के ऊपर रैशेस हो सकते हैं, टेंडरनेस हो सकते हैं, है ना। एब्डोमेन के अंदर क्या हो सकता है? लेसरेशन हो सकता है, कहीं कट तो नहीं लगा, कोई वुंड तो नहीं लगा, कोई वुंड तो नहीं मौजूद है, कहीं कोई ब्लीडिंग तो नहीं है। इन सब चीजों को आप तो देख कर बता सकते हो। तो जो देख करके जो चीज हम ऑब्जर्व करते हैं उसको हम इंस्पेक्शन बोलते हैं। और ये कुछ पर्पस हो सकता है जिसमें हम अब नॉर्मल और नॉर्मल फाइंडिंग को ऑब्जर्व करने की कोशिश करेंगे, और विजुअल साइन, जो भी डिजीज का विजुअल साइन होता है, हम उसको क्या करते हैं? आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं विद द हेल्प ऑफ इंस्पेक्शन, विद द हेल्प ऑफ इंस्पेक्शन। वेरी गुड। कैसे परफॉर्म कर सकते हैं आप इंस्पेक्शन को? इंस्पेक्शन कैसे कर सकते हैं आप? तो सबसे पहले अच्छी एक लाइटिंग होनी चाहिए, लाइट की अच्छी व्यवस्था होना चाहिए। ऐसे एरिया पर आप पेशेंट को विजुअलाइज कर सकते हो जहां पर लाइट की व्यवस्था अच्छा हो। अगर लाइट का व्यवस्था अच्छा नहीं होगा, अगर लाइटिंग अच्छी नहीं होगी, तो आप कहीं ना कहीं विजुअल आपका नहीं कर पाओगे और डाटा आप अबनॉर्मल डाटा आपको मिलेगा, सही डाटा नहीं मिलेगा। दूसरा जो हो सकता है पेशेंट जो होता है वो क्या होता है? पेशेंट का कंफर्टेबल, मतलब पेशेंट को आप एक कंफर्टेबल पोजीशन दीजिए, पेशेंट के कंफर्ट को आप इंश्योर कीजिए। मतलब सबसे पहले तो लाइटिंग, और उसके बाद पेशेंट का कंफर्ट पोजीशन, या फिर पेशेंट का कंफर्ट को आपको इंश्योर करना है। फिर आपको क्या करना है? तो सर फिर हमें ऑब्जर्व करना है पेशेंट का हेड टू टो, मतलब सर से लेकर के पैर तक हमें क्या करना है? ऑब्जर्व करना है। और क्या ऑब्जर्व करना है इसकी भी बात हम करेंगे। और ऑब्जर्व करने के टाइम पे आप सिमेट्री और बॉडी पार्ट्स को कंपेयर कीजिए, उसके बॉडी के पार्ट्स को। सिमेट्री मतलब आप कंपेयर कीजिए राइट साइड को और लेफ्ट साइड को, राइट चेस्ट को और लेफ्ट चेस्ट को।
राइट एब्डोमेन को राइट एब्डोमेन को और लेफ्ट एब्डोमेन को, राइट आईज, लेफ्ट आईज, राइट हैंड, राइट एक्सट्रीमिटी, लेफ्ट एक्सट्रीमिटीज को आप कहीं ना कहीं क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं, उसकी सिमेट्री को देख सकते हैं, क्या सिमेट्रिक है ना, या फिर कुछ चेंजेस नजर आ रहे हैं आपको एक और दूसरे में अगर जब आप कंपेयर करने जा रहे हो तो, और क्या चीज आप देख सकते हो उसकी हेड टू टू एग्जामिनेशन के रूप में, तो देखिए आप उसके कलर, उसकी शेप, उसकी साइज, उसकी मूवमेंट और उसके लीजन्स को, इन सब चीजों को हमें ड्यूरिंग द टाइम ऑफ फिजिकल एग्जामिनेशन, जब विजुअल एग्जामिनेशन हम करते हैं उस टाइम पे, जब हम पेशेंट का हेड टू टू एग्जामिनेशन कर ऑब्जर्व कर रहे थे, एग्जामिनेशन कर रहे थे, उस टाइम पे हमें देखना होता है पेशेंट का कलर, पेशेंट का शेप, पेशेंट का साइज, पेशेंट की मूवमेंट और पेशेंट और कोई लीजन्स हैं, कोई रैसेस हैं, इन सब चीजों को आप क्या कर सकते हो, तो बच्चे आप देख सकते हो। क्लियर है? तो इस तरीके से आप परफॉर्म कर सकते हो किसको, इंस्पेक्शन को। ठीक है, दूसरा एग्जांपल्स के रूप में आप लिख लीजिए, स्किन का कलर की जब हम बात करते हैं तो आपको देखने को मिल सकता है, मे बी पैलर मिल सकता है, साइनोसिस देखने को मिल सकता है, स्वेलिंग देखने को मिल सकता है, एडिमा देखने को मिल सकता है, बॉडी पोस्चर्स एंड गेट को आप देख सकते हो, रिस्पायरेटरी मूवमेंट्स को आप देख सकते हो, है ना। तो इन सब चीजों को आप क्या कर सकते हो बच्चे, रिस्पायरेटरी मूवमेंट में क्या देखेंगे सर, देखेंगे ना कि क्या वो नॉर्मल रिस्पायरेशन कर रहा है या शॉर्ट या डिस्पीनिया का पेशेंट है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीदिंग हो रही है, टैकीकार्डिया हो रही है, हाइपरपीनिया तो नहीं है, हाइपोपीनिया तो नहीं है पेशेंट को, या पेशेंट सांस लेने के दौरान में कहीं कोई एसेसरी मसल्स का तो यूज नहीं कर रहा है। तो इन सब चीजों को आप देख सकते हो, और देख करके अगर आप इंस्पेक्ट कर रहे हो, देख करके अगर आप डाटा का कलेक्शन कर रहे हो, देख करके अगर आप असेसमेंट कर रहे हो, तो बच्चे इसे हम इंस्पेक्शन बोलते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं, इंस्पेक्शन बोलते हैं। चलिए ठीक है, दूसरा जो तरीका होता है, दूसरा जो टेक्निक होता है फिजिकल एग्जामिनेशन का, फिजिकल असेसमेंट का, वो होता है पाल्पेशन। पाल्पेशन का मतलब क्या, फील करना। किसी भी चीज को जब आप फील करके असेसमेंट करते हो, पेशेंट को जब आप फील करते हो, फील करके अगर आप असेस करने की कोशिश कर रहे हो, तो वो होता है हमारा पाल्पेशन। फॉर एग्जाम्पल, क्या आप असेस करते हो, तो सबसे पहले तो आप पल्स, मोस्ट कॉमनली जो करते हो वो क्या करते हो, पल्स। पल्स को आप क्या करते हो सर, 3 फिंगर्स के यूज करके, फिंगर के पैड्स को यूज करके हम उसकी पल्स को क्या करते हैं, असेसमेंट करते हैं। तो ये क्या होता है, तो आप फील कर रहे हो, तो फील करके अगर पेशेंट का असेसमेंट आप कर रहे हो, तो उसको हम बोलते हैं बच्चे क्या, उसको हम बोलते हैं पाल्पेशन। क्या होता है पाल्पेशन, समझिएगा, यूजिंग द हैंड एंड फिंगर्स टू फील बॉडी पार्ट्स टू डिटरमाइन टेक्सचर, पल्स, मॉइस्चर, टेंडरनेस एंड मास। इन सब चीजों को आप फील करोगे, फील करके अगर आप पेशेंट को ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रहे हो, उसका असेसमेंट करने की कोशिश कर रहे हो, तो ये पाल्पेशन कहलाएगा। क्या पर्पस होता है इसका, तो सर अबनॉर्मलिटी, टू डिटेक्ट अबनॉर्मलिटीज नॉट विजुअल ड्यूरिंग इंस्पेक्शन, मतलब ऐसी अबनॉर्मलिटीज जो विजुअल ड्यूरिंग द टाइम ऑफ विजुअल इंस्पेक्शन के दौरान अगर जिस अबनॉर्मलिटीज को हम नहीं समझ पाए, नहीं पकड़ पाए, उस चीज को हम फील करके बता सकते हैं, उस चीज को हम फील कर बता। क्या पल्स को आप देख कर बता सकते हो, इंस्पेक्ट कर सकते हो पल्स को, सर नहीं कर सकते, पल्स को तो फील ही करना पड़ेगा, है ना। वैसे ही बॉडी टेक्सचर को और मॉइस्चर को, टेंडरनेस को देख सकते हो क्या, नहीं। बॉडी मासेस को देख सकते हो क्या, नहीं। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, फील करना होगा। तो से या फिर कुछ ऐसी तरीका या फिर कुछ ऐसी अबनॉर्मलिटीज जो विजुअल एग्जामिनेशन के दौरान आपने उसको इंस्पेक्ट नहीं, आप उसको इंस्पेक्ट नहीं कर पाया, उसको डिटेक्ट करने के लिए हम क्या करते हैं, उसको डिटेक्ट करने के लिए हम पाल्पेशन करते हैं। चलिए ठीक है, इसके बाद जो बात आती है वो टाइप्स की, कितने टाइप्स के हो सकते हैं पाल्पेशन। तो बच्चों पाल्पेशन 2 टाइप का होता है, एक तो होता है लाइट पाल्पेशन, दूसरा होता है डीप पाल्पेशन। लाइट पाल्पेशन क्या, लाइट पाल्पेशन का मतलब होता है कि जब आपकी जो डेप्थ होगी, वो 1 सेंटीमीटर टू 2 सेंटीमीटर, 1 से 2 सेंटीमीटर है, तो उसको हम लाइट पाल्पेशन बोलेंगे, है ना। तो लाइट पाल्पेशन क्या है, तो लाइट पाल्पेशन ऐसा पाल्पेशन होता है, या ऐसा जब आप फील करने के दौरान जो डेप्थ होगी उसको 1 to 2 सेंटीमीटर तक रखते हो, इसको हम लाइट पाल्पेशन बोलते हैं। इसमें हम यूज करते हैं फिंगर पैड्स का। क्लियर है? किस चीज के लिए करते हैं, तो सर एसेस करने के लिए। किस चीज का असेसमेंट करने के लिए, तो सर सरफेस कैरेक्टरिस्टिक्स को, टेंडरनेस को, स्किन के टेक्सचर को, इन सब चीज को एसेस करने के लिए हम क्या करते हैं सर, फील करते हैं और लाइट पाल्पेशन का यूज करते हैं। डीप पाल्पेशन का क्या होता है सर, डीप पाल्पेशन में जो डेप्थ होगी वो बढ़ के 4 से 5 सेंटीमीटर तक हो जाएगी। दोनों हाथ का आप यहाँ पे यूज करना होगा, आप यहाँ पे दोनों हैंड का यूज कर सकते हो और एसेस कर सकते हैं हम ऑर्गन्स को, मासेस को और डीप टिश्यूज को, डीप स्ट्रक्चर्स को। मतलब कहाँ पे, एब्डोमेन में हम करते हैं डीप पाल्पेशन,
डीप पाल्पेट कर सकते हैं हम एब्डोमेन का, है ना, लिवर का हम डीप पाल्पेशन करके चेक कर सकते हैं कहाँ पे ऑर्गन्स मौजूद हैं, कोई मास तो नहीं है, कोई डीप टिश्यू के स्ट्रक्चर के अंदर कोई हार्डनेस तो नहीं मौजूद है, टेंडरनेस तो नहीं मौजूद है। एग्जाम्पल ग्रुप में आप देख लीजिएगा, लिम्फ नोड्स को आप कर सकते हो डीप पाल्पेट करके, एब्डोमिनल टेंडरनेस को आप देख सकते हो, पल्स को आप एसेस कर सकते हो कभी कभी डीप ये करके, लेकिन हालांकि पल्स को हम लाइट पाल्पेशन के दौरान भी हम लेते हैं। चलिए ठीक है, इस पे इंपॉर्टेंट गाइडलाइन क्या होनी चाहिए, क्या हो सकती है, तो सबसे पहले क्या समझिएगा मेरी बात, सबसे पहला जब भी आप करने जाओ पाल्पेशन, तो पाल्पेशन करने के दौरान कुछ बातों को आपको ध्यान रखना होगा। कौन सी बातों का? सबसे पहला, जब भी आप पाल्पेट करने के लिए जाइए, सबसे पहले अपने हाथों को थोड़ी गर्म कर लीजिए, अपने हाथों को थोड़ा वार्म कर लीजिए पेशेंट को टच करने से पहले। पहला बात, क्यों सर? हो सकता है पेशेंट को आप हाइपोथर्मिया में ना ले जाएं, जिसकी वजह से पेशेंट की हाइपोथर्मिया से बचाने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले हाथों को थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। पेशेंट को कंफर्टेबल फील करवाने के लिए आप हाथों को थोड़ा सा गर्म कर लीजिए, ठीक है। दूसरा, सबसे पहले आपको लाइट पाल्पेशन करना है, शुरुआत जो करनी है वो लाइट पाल्पेशन से करनी है बिफोर डीप पाल्पेशन। मतलब डीप पाल्पेशन करने से पहले आपको लाइट पाल्पेशन करना है, तब डीप पाल्पेशन करना है। अगर आप डायरेक्टली डीप पाल्पेशन करते हो तो बहुत सी चीजें मिस हो सकती है। तो यहाँ पे जब भी आप डीप पाल्पेशन करने जाओ, उससे पहले आप लाइट पाल्पेशन कीजिए। फिर आप अवॉइड कीजिए डीप पाल्पेशन को अगर पेशेंट के अंदर पेन हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप समझिएगा, यहाँ पे ये आपका एब्डोमिनल कैविटी के अंदर 9 रीजन्स मौजूद होते हैं। कौन कौन से रीजन मौजूद होते हैं, इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में देना। कितने रीजन्स मौजूद होते हैं? 9 रीजन्स में मौजूद होते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये राइट साइड और ये लेफ्ट साइड। तो लोअर राइट रीजन में एक पेशेंट को पेन था, एक पेशेंट को क्या था? पेन था। अब आपने यहाँ पे डीप पाल्पेशन कर दिया, यहाँ पे क्या कर दिया आपने? डीप पाल्पेशन। तो पेन पहले से मौजूद है, और अब अगर आप और यहाँ पे प्रेशर करोगे तो पेन की इंटेंसिटी और बढ़ेगी। तो आपको इस जगह पे आपको क्या करना था? डीप पाल्पेशन को अवॉइड करना है। ऐसी जगह जहां पे पेशेंट को पेन पहले से फील हो रहा है, उस जगह पे आपको डीप पाल्पेशन को अवॉइड क्लियरली क्या करना है? अवॉइड करना है। उस जगह पे हम डीप पाल्पेशन को क्या करते हैं? अवॉइड करते हैं। वेरी गुड। तीसरा जो टेक्निक होता है बच्चों, वो होता है हमारा परकशन। परकशन, व्हाट इज परकशन? सुनिए मेरी बात। घर पे तुम्हारे किचन में डब्बे रखे होते हैं, डब्बे में क्या होता है? कुछ सामान रखा होता है। जब खाली डब्बा होता है तो उसका साउंड अलग आता है, भरा हुआ डब्बा होगा तो साउंड अलग आएगा। कि अगर किसी डब्बे में कुछ आपने लिक्विड चीजों को रखा है तो उसकी साउंड क्या होती है? अलग आती है। सॉलिड चीजों का जो साउंड आता है वो कैसा आता है? अलग आता है। क्यों बता रहा हूं मैं ये साउंड? क्योंकि जब भी आप टैपिंग करके कुछ साउंड प्रोड्यूस करते हो, और साउंड प्रोड्यूस करके उसकी बॉडी की इंटरनल ऑर्गन्स को, इंटरनल स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करते हो, इसको हम बोलते हैं बच्चे परकशन। मतलब क्या? परकशन क्या है? तो परकशन एक टेक्निक है ऑफ टैपिंग ऑन द बॉडी सरफेस। मतलब बॉडी के सरफेस पे हम टैपिंग करते हैं और साउंड का प्रोडक्शन करते हैं, और उस साउंड की हेल्प से हम डिटरमाइन करने की कोशिश करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं उसके अंडरलाइंग स्ट्रक्चर्स को, कि वहां पर खाली जगह है, हॉलो स्ट्रक्चर है, वहां पे कुछ मास है, कुछ टेंडरनेस है, कुछ सॉलिड स्ट्रक्चर है। अब आप बोन की आवाज अलग आएगी, आपके एब्डोमेन का आवाज अलग आएगा, है ना। जिसको ना समझ में आ रहा है अपना पेट बजा के देखना। तो इस सब चीजों को हम क्या बोलते हैं? इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम परकशन बोल रहे हैं। वही मैंने आपको बताया कि जब डब्बे के अंदर कुछ सॉलिड चीजें रखी होगी तो आवाज अलग आएगी, खाली होगा तो आवाज अलग आएगा, लिक्विड चीजें भरी होगी तो आवाज अलग आती है। तो वही साउंड आप क्या करते हो? सर हम टैपिंग करते हैं ऑन द बॉडी सरफेस, बॉडी के सरफेस पे हम टैपिंग करके साउंड का प्रोडक्शन करते हैं, और साउंड को प्रोड्यूस करके उसके अंडरलाइंग स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करते हैं, और इसे हम क्या बोल सकते हैं? इसे हम परकशन बोलते हैं। मतलब जब भी हम साउंड प्रोड्यूस करके चीजों को सुनने की, समझने की कोशिश करते हैं और असेसमेंट करने की कोशिश करते हैं, अंडरलाइंग टिश्यूज को, अंडरलाइंग ऑब्जेक्ट्स को, अंडरलाइंग स्ट्रक्चर्स को समझने की कोशिश करते हैं, उसके बारे में जानने की कोशिश करते हैं, उसको हम परकशन बोलते हैं। उसको हम क्या बोलते हैं बच्चे? परकशन बोलते हैं। क्या पर्पस हो सकता है परकशन का? क्या पर्पस होता है? तो सर डेंसिटी ऑफ टिश्यू एंड ऑर्गन को असेस करना, टू असेस डेंसिटी ऑफ टिश्यू एंड ऑर्गन टिश्यू एंड ऑर्गन की डेंसिटी को असेस करने के लिए हम ऐसा करते हैं। क्या मेथड होता है? सुनना मेरी बात। सबसे पहले प्लेस द मिडिल फिंगर ऑफ वन हैंड फॉर्मली ऑन द बॉडी सरफेस। सबसे पहले आप हाथ का फिंगर्स को आप क्या कीजिए? बॉडी के सरफेस पे रखिए। फिर आप स्ट्राइक कीजिए, स्ट्राइक इट विद द टिप ऑफ द मिडिल फिंगर ऑफ योर अदर हैंड। मतलब सबसे पहले तो आपने क्या किया? सबसे पहले आपने प्लेस किया
है ना, अपने फिंगर्स को। फिर आप क्या करोगे, फिर आप इसको आप मिडिल फिंगर की हेल्प से आप इसको टैप करोगे। टैप करोगे मतलब इसको थोड़ा सा बजा के देखोगे और इससे जो साउंड प्रोड्यूस होगी उससे आप कुछ समझने की कोशिश करोगे। मतलब उसके बाद लिसन कीजिए जो साउंड प्रोड्यूस हो रही है उसके, इससे आपको थोड़ी सी ये पता चल जाएगा कि अंदर की जो चीजें हैं वो कैसी है, हॉलो स्ट्रक्चर है या कोई लिक्विड कुछ फ्लूइड भरा है, कुछ या सॉलिड स्ट्रक्चर है इसके अंदर। ठीक है, आप इससे क्या कर सकते हो क्लिनिकल यूज, तो सर लिवर के साइज को हम असेस कर सकते हैं, फ्लूइड और है लंग्स के अंदर या नहीं इसको हम असेस कर सकते हैं, एयर और मास को आइडेंटिफाई आप कर सकते हो। मतलब उसके अंडरलाइंग टिश्यूज में कुछ एयर है, मास है, फ्लूइड है, क्या साइज हो है, इस चीज को हम डिटरमाइन कर सकते हैं विद द हेल्प ऑफ टैपिंग, विद द हेल्प ऑफ प्रोड्यूसिंग द साउंड। चलिए ठीक है, अगला ये जो चौथा टेक्निक्स होता है वो होता है बच्चे ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन मतलब सुनना, ऑस्कल्टेशन का मतलब सुनना। जब भी आप किसी कोई असेसमेंट, ऑस्कल्टेशन मींस लिसनिंग। लिसनिंग क्या, लिसनिंग टू इंटरनल बॉडी साउंड, लिसनिंग टू इंटरनल बॉडी साउंड मतलब बॉडी के अंदर के साउंड को जब आप सुनते हो, इसको हम क्या बोलते हैं, सुनने की प्रक्रिया को हम क्या बोलते हैं, ऑस्कल्टेशन। फील करने की प्रक्रिया को क्या बोलते हैं, हम क्या बोलते हैं, पाल्पेशन। टैपिंग करके साउंड प्रोड्यूस करके चीजों को समझने की कोशिश अगर कर रहे हैं उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम परकशन बोलते हैं। और सिर्फ देख कर अगर हम एग्जामिनेशन कर रहे हैं उसको क्या बोलते हैं, उसको इंस्पेक्शन बोलते हैं। वेरी गुड। तो क्या होता है ऑस्कल्टेशन, ऑस्कल्टेशन मींस लिसनिंग टू इंटरनल बॉडी साउंड यूजुअली विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। स्टेथोस्कोप की हेल्प से बॉडी की इंटरनल साउंड को जब सुनने की कोशिश करते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम ऑस्कल्टेशन बोलते हैं। क्लियर है, क्या पर्पस होता है ऑस्कल्टेशन का, टू इवेलुएट फंक्शन ऑफ बॉडीज, मतलब फंक्शन ऑफ ऑर्गन, सॉरी ऑर्गन्स के फंक्शन को इवेलुएट करने के लिए हम सुनते हैं। फॉर एग्जांपल हार्ट, हार्ट को सुनते हो ना, हार्ट के साउंड को सुनते हो, हार्ट बीट को सुनते हो। चलिए ठीक है, कैसे परफॉर्म करते हैं, तो सर स्टेथोस्कोप का यूज करते हैं, प्लेस करते हैं स्टेथोस्कोप का डायफ्राम और बेल ऑन द बॉडी सरफेस। जहां पे भी की भी हमें साउंड सुननी है उस जगह पे हम क्या करेंगे, प्लेस करेंगे और लिसन करेंगे केयरफुली एंड कंपेयर करेंगे बोथ साइड ऑफ द बॉडी, दोनों साइड, बॉडी की दोनों साइड से हम क्या कर सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं। सुनिएगा मेरी बात, अभी मैंने हार्ट की बात की, हार्ट के साउंड को आप सुनते हो, हार्ट में दो साउंड होता है, S1 और S2। हालांकि हार्ट की चार साउंड होती है लेकिन दो नॉर्मल साउंड दो होता है, लव डब, लव एंड डब। हाँ दो, तीसरा चौथा क्या होता है सर, टाटा, टा टा टाटा, लव डब टाटा इज 4 हार्ट साउंड, थर्ड एंड फोर्थ। लेकिन इसको समझने की जरूरत नहीं, आप यहाँ पे समझिए कि साउंड 1 एंड साउंड 2, S1 एंड S2 हार्ट साउंड को आप सुनोगे किसकी हेल्प से सुनते हैं। सो सर आप फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस पे मिड क्लेविकुलर लाइन पे लेफ्ट साइड ऑफ योर हार्ट में आप क्या रख सकते हो, आप प्लेस कर सकते हो क्या, वहां पे सर डायफ्राम या बेल को हम क्या करते हैं सर वहां पे प्लेस करते हैं और वहां से हम हार्ट के साउंड को सुनते हैं, साउंड 1 और साउंड 2 को। तो इसको तो आप सर हार्ट की साउंड को सुन रहे हो तो कहीं ना कहीं आप इवेलुएट करने की कोशिश कर रहे हो इंटरनल ऑर्गन्स को। ठीक है, और क्या साउंड सुन सकते हैं सर, वेस्कुलर साउंड, ब्रोंकियल साउंड, क्रैकल्स, व्हीजिंग। इसकी बात हमने रिस्पायरेशन में की थी, ये वीडियोस भी ऑलरेडी पड़ा हुआ होगा, तो आप जाकर के क्रैकल्स व्हीजिंग को भी एक बार वहां पे समझिएगा कि क्रैकल्स और व्हीजिंग को भी आप क्या कर सकते हो, सुन सकते हो विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप। तो जब आप सुन के किसी भी चीज का असेसमेंट कर रहे हो उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम ऑस्कल्टेशन बोलते हैं। वोवेल साउंड को आप सुन सकते हो, है ना, नॉर्मल इंटेस्टाइनल मूवमेंट्स साउंड को आप क्या कर सकते हो, सुन सकते हो। इंपॉर्टेंट टिप्स के रूप में आप ले लीजिएगा कि क्वाइट एनवायरनमेंट होना चाहिए और प्लेस द स्टेथोस्कोप डायरेक्टली ऑन द स्किन, मतलब स्टेथोस्कोप को आप डायरेक्टली स्किन के ऊपर रखिए और चीजों को सुनने की कोशिश कीजिए। लेकिन हाँ, एनवायरनमेंट आप कैसा रखिए, सोर्स रहा वाला एनवायरनमेंट नहीं होना चाहिए, क्वाइट एनवायरनमेंट होना चाहिए ताकि चीजों को आप आसानी से सुन सकते हैं, सही से आप सुन सकते हैं। चलिए ठीक, इसके बाद जो हम बात करते हैं, इसके बाद थोड़ा सा हम सीक्वेंस को देख लेते हैं कि क्या सीक्वेंस होता है। तो नॉर्मली तो जो सीक्वेंस होती है वो होती है बच्चे आईपा। क्या होती है, आईपा, मतलब सबसे पहले इंस्पेक्शन, पाल्पेशन, परकशन एंड ऑस्कल्टेशन। ये नॉर्मली जब आप किसी अदर बॉडी ऑर्गन्स को जब आप एवेलुएट करोगे, असेसमेंट करोगे, तो आप आईपा को ही फॉलो करना, मतलब सबसे पहले इंस्पेक्शन, फिर पाल्पेशन, फिर परकशन और फिर ऑस्कल्टेशन। बट अगर आप एब्डोमिनल एग्जामिनेशन करने जा रहे हो तो इससे थोड़ा सा अलग हो जाना। इसके टाइम पे जो हम निमोनिक्स यूज करते हैं वो करते हैं आईएम पर्पल, आईएम पर्पल। अगर याद रख सकते हो इस वे में याद रख सकते हो। आई फॉर इंस्पेक्शन, एम फॉर ऑस्कल्टेशन, पर फॉर परकशन एंड पल फॉर पाल्पेशन। तो ये हम यूज करते हैं ड्यूरिंग द टाइम ऑफ एब्डोमिनल एग्जामिनेशन। जब आप नॉर्मली यूज कर रहे हो, नॉर्मल किसी ऑर्गन्स को, किसी बॉडी स्ट्रक्चर को असेसमेंट करने की कोशिश कर रहे हो, तो वो सीक्वेंस क्या होगा, तो सर आईपा ही होगा।
सबसे पहले तो इंस्पेक्शन, फिर पाल्पेशन, परकशन एंड ऑस्कल्टेशन। बट अगर हम एब्डोमिनल एग्जामिनेशन करने जाएंगे तो पहले हम इंस्पेक्शन करेंगे, ऑस्कल्टेशन करेंगे, परकशन करेंगे, पाल्पेशन करेंगे। अगर आपके मन में ये सवाल उठ रहा है कि सर हम परकशन और पाल्पेशन को बाद में क्यों करते हैं, तो समझिएगा मेरी बात। अगर आपने पहले कर दिया परकशन और पाल्पेशन, तो जिसकी वजह से क्या होगा, जिसकी वजह से ये होगा कि वॉवेल साउंड अब आपको नॉर्मल सुनाई नहीं देगी। क्यों? क्योंकि आपको कहीं ना कहीं यहाँ पे टैपिंग कर रहे हो और यहाँ पे आप डीप पाल्पेट कर रहे हो, 2 से 3, 4 से 5 सेंटीमीटर क्या कर रहे हो, आप डीप एग्जामिनेशन कर रहे हो, तो जिसकी वजह से कहीं कहीं ना कहीं क्या होगी, इंटरप्ट हो जाएगी आपकी वॉवेल साउंड, और आप ऑस्कल्टेट जब आप करने जाओगे तो वॉवेल साउंड आपको नहीं मिल पाएगा नॉर्मल, जिसकी वजह से हम परकशन और पाल्पेशन को हम बाद में करते हैं, उससे पहले हम कर लेते हैं ऑस्कल्टेशन। तो मतलब जो वोवल साउंड होता है उसको हम पहले ही सुन लेते हैं, पहले ही असेसमेंट उसका हम कर लेते हैं। तो ये एक रैशनल हो सकता है, या ये एक रैशनल है किसका, जिसकी वजह से हम परकशन और पाल्पेशन को बाद में करते हैं इन एब्डोमिनल एग्जामिनेशन। क्लियर है? तो उम्मीद है आपको ये चीजें समझ में आई होगी। तो क्या है इंस्पेक्शन? इंस्पेक्शन क्या है? जब आप किसी भी चीज को देखकर एग्जामिनेशन करते हो उसे हम इंस्पेक्शन बोलते हैं। पाल्पेशन क्या है? जब हम किसी चीज को फील करते हैं, फील करके असेसमेंट करने की कोशिश करते हैं, उसे हम पाल्पेशन बोलते हैं। परकशन क्या है? जब हम टैपिंग करके साउंड प्रोड्यूस करते हैं और साउंड प्रोड्यूस करके उस साउंड से अगर हम को समझने की कोशिश करते हैं, उस साउंड की मदद से हम अगर इंटरनल ऑर्गन्स को समझने की कोशिश करते हैं, उसे हम अंडरलाइंग स्ट्रक्चर को समझने की कोशिश करते हैं, उसे हम परकशन बोलते हैं। और डायरेक्टली जब हम विद द हेल्प ऑफ स्टेथोस्कोप की मदद से हम इंटरनल ऑर्गन्स की साउंड को सुनते हैं, उसको हम ऑस्कल्टेशन बोलते हैं। क्लियर है? और वो क्या हो सकता है? आपका हार्ट हो सकता है, आपका रेस्पिरेटरी साउंड हो सकता है, आपका वोवल साउंड हो सकता है ना? इन सब चीजों को हम क्या कर सकते हैं? ऑस्कल्टेट कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको ये चीजें समझ में आई होगी। ये एक छोटी सी एक वीडियो, एक क्लास थी आपके लिए, और बट ये काफी इंपॉर्टेंट क्लास थी। उम्मीद है आपको ये चीजें समझ में आई होगी। मिलते हैं अगली क्लास में। वेरी गुड। तब तक के लिए धन्यवाद।